हेलो एवरीवन। तो ये है बाइकोप मिंट सिरप जिसमें सेट्राजिन, हाइड्रोक्लोराइड, डेक्सोर्मिथोफेन एंड फिनाइलफ्रिन होता है, जो सूखी खांसी के लिए बेस्ट सिरप है। यदि आपको सूखी खांसी हो रही, छींकें आ रही हैं, एलर्जी की वजह से खांसी हो रही है, तो उस कंडीशन में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। एडल्ट में एक एक ढक्कन सुबह शाम करते हैं, और जो बच्चे होते हैं उनको आप 2.5 ml या उससे नीचे भी इसमें आती है, तो उसमें आप ये दे सकते हैं। तो दिन में 2 से 3 बार आप इस सिरप को सूखी खांसी होने पर दे सकते हैं। देख सकते हैं आप।